Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear friends. I am Muhammad Ali Adar and you are watching Ali Tech 99. Today our topic is about तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा हमारी नई से नई वीडियो आने वाली सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलते अपने टॉपिक की जानिब। तो फ्रेंड्स हमने पहले खोलना है क्रोम। ठीक है फ्रेंड्स, हमने इधर लिखना है FTMR। ठीक है फ्रेंड्स, हमने इसको करना है सर्च। ये पहले फर्स्ट नंबर पर आपके सामने शो हो रही होगी। तो फ्रेंड्स हमने इधर नाम लिखेंगे जो आपका नाम है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने इसको करना है क्लिक। तो हमने नीचे चले जाना है, हमने इसको दबाना है, हमने इसको डाउनलोड करना है। छोटा सा ऐड है, हमने इसे कट कर देना है। डाउनलोड करना है, डिटेल्स पर जाएंगे। ठीक है, हम फिर अपने क्रोम में जाएंगे, हम डाउनलोड्स पर जाएंगे। तो ये अब आ गई है हमारी गैलरी में। हमने फिर चले जाना है, सेट करेंगे कैसे। तो हमने चले जाना है सेटिंग में, हमने साउंड पर जाना है फ्रेंड्स। ठीक है, हमने पहले मेरे पास यही लगी हुई है अजान वाली। ठीक है, हमने इसे ऐड रिंगटोन करना है, हमने इसे करना है डाउनलोड्स। ठीक है, इधर हमारे पास शो हो रही है, हमने इसे करना है मलिकली। ठीक है, हमने मलिकली पर कर देना है। तो ऐसे ही हमारी जब कॉल आएगी तो हमारा मलिकली प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, कॉल अटेंड करें। ये वाली रिंगटोन हमारे पास सुनाई देगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है। अगर लगती है हमारी वीडियो अच्छी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर दें। मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।